नमस्कार, संदीप शर्मा। तो मैं तो जैसा कि गैराज बैंड पे बात चल रही थी, तो आज हम इसका इंस्ट्रूमेंट वाला देखेंगे ऑप्शन, ब्राउज़र वाला ऑप्शन। ब्राउज़र में क्या क्या हमें मिल जाता है तो वो देखते हैं। यहाँ पर देखिए, ब्राउज़र जो है इसका वो इस तरह से कुछ दिखाई देता है। Live loops selected. Track keyboard. कीबोर्ड है, But play an on-screen प्ले ऑन keyboard स्क्रीन। using piano, organ, synth and other sounds. आप पियानो या कीबोर्ड इत्यादि ऑन स्क्रीन कीबोर्ड से बजा सकते हैं। अगर आप चाहें तो मिडी कंट्रोलर भी इसमें कनेक्ट किया जा सकता है। तो हम यहाँ पर कोई भी एक और भी बता देता हूँ। Smart piano. ये स्मार्ट पियानो है, Alchemy synth. अल्केमी सिंथ है, Sampler. सैम्पलर है। More तो sounds. आप इसमें 18 और new भी items. कुछ साउंड डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर More sound. Recently the देखिए, gamer's organ selected. Grand piano. ग्रैंड पियानो है, Gamer's गेमर्स ऑर्गन है, But select granular vibraphone. Guitar versus गिटार clap. वर्सेस क्लैप, Heavy metal or heavy hit metal, record. काफ़ी सारे Industrial इसमें हैं। instant hook learners peak liquid synth lullaby और vibes. यहाँ से आप Alchemy synth. Synth classic. Synth bass. Synth leads. Synth pads. FX. Other. 80s bitrate synth. 80s chime vibe. 80s signature. 80 amp below the surface. Big dripper. Blips P. Boogeyman P. Blips Big Bill 8 synth lead. Synth alchemy selected. 80s chime vibe. But 80s bitrate synth recently downloaded. Button डाउनलोड पे selected. क्लिक करोगे तो आपको 80s signet 80 amp below big dripper. Blip boogie chill clavera different digging deeper double electric sheep synth electromagnetic keys. चलिए इसको ओके कर देते हैं। कीबोर्ड ये हमारा जैसे इस पे क्लिक करते हैं कीबोर्ड आ गया। ये देखिए, जैसे हम आपको इसमें सारे गाँव बजा के दिखाते हैं। यहाँ कहीं से ही बजा लो, बोले आराम से बजेगी। इसमें क्या है कि टच भी आराम से इसके साथ काम करता है। कोड्स भी इसमें है। कीबोर्ड जैसे मैं आपको कोड बता देता हूँ। रूलर कीबोर्ड songs playback head song octave keyboard mode octave keyboard mode scale arpeggiator chords button आर्पेजिएटर दिखाते हैं आपको। keyboard जैसे ruler songs playback settings rule song keyboard mode scale arpeggiator ये आर्पेजिएटर मैंने लगा दिया यहाँ पर। अब इसको The arpeggiator automatically plays chord notes in sequence. ऑटोमेटिकली प्ले करेगा ये। Latch to lock the sequence keyboard. देखिए, ये इसको ऑन कर देते हैं अपन। और ये अब आप इसको नीचे कुछ ऑप्शन है, Note order, note rate, नोट रेट आप इसमें सेट कर सकते हैं। range, ऑक्टेव रेंज, the arpeggi keyboard, note order, run, done, run, on, button, done, डन कर देते हैं। done. ये मैंने डन कर दिया। अब प्ले करेंगे। Rewind, play. ये देखिए, इसमें ड्रम बज रहा है तो बंद कर देता हूँ मैं। Keyboard. ये देखिए, बज रहा है ना। ये देखिए, आपको आर्पेजिएटर बज रहा है। अब कोड वाला दिखा देते हैं आपको। अब जैसे Navigate browse track replay red method setting rule octave latch keyboard mode scale selected chords keyboard कोड्स देखते हैं। ruler octave latch keyboard scale select chords button keyboard chords button chords ये कोड पे मैंने क्लिक किया। अब देखिएगा, keyboard chords direct touch area
ठीक है, तो ये बज रहा है। मैं आपको एक बार रेंडमली बजा के दिखा रहा हूँ, बाद में अपन इसको हम हमारे मिडी कंट्रोलर से कनेक्ट करके आपको शानदार टोनिंग सुनाएंगे इसकी। Direct touch area. ठीक है, तो इस तरह से अभी Tracks. Browser. ब्राउजर पे चलते हैं, Currently कोई showing. और देख लेते Alchemy हैं अपन। synth. Keyboard. Playing on smart piano. Alchemy synth. And more sounds. More sound पे चलते हैं और Selected. Fair feedback roads. फीडबैक रोड्स पे क्लिक करते हैं। Keyboard. ये देखते हैं, ये कुछ इस तरह का है। और Browser. कोई और चेक कर लेते Currently हैं। showing. Smart piano. स्मार्ट पियानो पे क्लिक करता हूँ मैं। Smart piano. Autoplay. Keyboard. Chords. Direct touch area. ठीक है, अब हम इसमें आरपीजिएटर लगाते हैं। Direct touch area. E. Minor. जैसे Direct touch area. यहाँ से Sustain. Arpeggiate. Button. अब देखते The हैं आरपीजिएटर arpeggiator automatic ऑन कर direct लेते touch हैं area. इसको। यहाँ से इसमें आप The arpeggiator direct touch ऑन area. कर लिया मैंने। Run. Note oct. The direct touch area. Note order. Note octave. The arpeggiator direct touch area. Run. Note order. Run. रन कर देते हैं। Note order. Run. Done. Direct. रन कर दिया मैंने। Up. Down. Up. Down. Direct touch area. Keyboard. Direct touch area. अब देखिए। E. Direct touch मैं area. थोड़ा सा सही कर दूं। Done. Note order. Done. Done. डन कर दिया। अब देखते हैं। Keyboard. Chords. Direct touch ये area. देखिए, ठीक है, तो इस तरह से ये पियानो काम करता है। इसमें बहुत सारे साज है, वो आप अपने हिसाब से फिर Tracks. Browser. बजा के देख सकते हैं। Currently showing. चलिए अब हम और एक देख Instrument लेते हैं। 1 of 11. Keyboard. इंस्ट्रूमेंट 1 of 11. Key 3 of 11. Amp. एम्प 2 है, of 11. Drums. ड्रम्स है, तो ड्रम्स पे क्लिक 3 कर देते हैं। instrument browser. देखिए ड्रम्स को Clean. एक है क्लीन, Button distorted. डिस्टॉर्टेड But है, bass. बेस More sounds. और बहुत सारे इसमें। तो हम Too एक clean. कोई भी चला के दिखा देते हैं आपको। Clean. जैसे ये है। Navigation. English. Gain. Egg bass. Egg mids. Egg treble. अब देखिए इसको हम प्ले करेंगे। यहाँ पर प्ले Play. का बटन है, ये देखिए। English combo. English egg. Gain. Egg bass. ये गेन भी आप 50%. बढ़ा सकते हो। Egg mid. Egg treble. ट्रेबल, Treble level. देखिए। Tremolo depth. कुछ भी आप इसमें Lower सेट कर सकते हो। speed. इसको बंद करते हैं पहले अपन Selected. और फिर इसको बजाते हैं। Record. Metronome. Record. ये But देखिए English combo. इंग्लिश कॉम्बो है, एक तो Tremolo depth. ट्रेमोलो डेप्थ है 35%. 35%। अलग अलग Adjust सेटिंग है, navigation. आप अपने हिसाब से इसकी सेटिंग कर सकते हैं। ये जब हम पूरा बजाएंगे तब आपको सिखाएंगे, अभी तो एक बार टेम्परेली मैं दिखा रहा हूँ आपको। तो Egg mid. Egg treb. Reverb. Press output. Master. 81%. मास्टर Mass 50, ये 50, देखिए, 63%. जब आपको कोई रेंज बढ़ाना हो तो डाउन एरो, ये डाउन एरो कर रहा हूँ तो रेंज कम हो रही है, और अप एरो कर रहा हूँ तो ये रेंज इसकी बढ़ रही है। मास्टर मैं रेंज बढ़ा दिया इसका। अब देखिए अलग अलग आपको बजते हुए दिखाई देंगे। तो ये लूप्स है, आप लूप्स कोई भी Bass. बजा But सकते हो। English combo. Selected. Guitar. ये गिटार है, Bass. ये बेस है, Button. और Select ये input settings. इनपुट सेटिंग But है। select bass. बेस पे क्लिक कर दो, Selected. ये बेस आ गया। देखिए Bass. Modern amp. ये मॉडर्न एम्प है,
Gain तो इसकी गेन वेन आप अपने हिसाब से gain सेट कर सकते हो। gain 58%. Play ठीक है ना, तो अपने हिसाब से आप सेट कर सकते हो। guitar ये गिटार button है, इस पर selected. क्लिक करोगे तो Guitar ये गिटार आपका खुल गया। गिटार को बजाने के लिए इसमें अलग अलग तरीके दिए गए हैं, guitar आप उस bass हिसाब से बजा सकते हैं। tremolo speed master 100%. Adjust ruler एक मिनट, इसका और भी कुछ सेटिंग में देख के दिखा। tuner ये ट्यूनर है, stomp boxes स्टॉम्प बॉक्सेस button है, इस पर amp क्लिक करेंगे तो क्या होता है देखते हैं। blue echo ब्लू एको actions है, of squash compressor स्क्वाश actions of blue कंप्रेसर, echo ब्लू एको है, actions अलग blue अलग echo ऑप्शन है, इसमें आप कुछ भी कर सकते हैं। stomp selected blue echo squash compressed modern wah कुछ भी, Mavic modern wah foot pedal mod foot pedal ये सब आपको उससे बजाने पड़ेंगे मिडी कंट्रोलर से, तो इसको तो छोड़ते हैं एक बार। browser बाकी है button अच्छी चीज currently ये, showing और मैं बता देता हूँ आपको। instrument 3 of clean distorted more sounds मोर 2 साउंड new और items ऊपर live loops लिव लूप्स भी इसके Button. अंदर है। one इस of पे क्लिक करता हूँ, selected काफी सारी back लूप मिल जाएगी। तो यहाँ पर ये button देखिए sound library साउंड लाइब्रेरी है, button EDM EDM, button hip hop हिप हॉप, dubstep R&B house जैसे अपन dubstep डब स्टेप्स को क्लिक कर Dubstep. देते हैं। ये डब स्टेप है, ओपन हो रहा है, देखिए थोड़ा सा टाइम लगेगा खुलने में क्योंकि वो डाउनलोड हो गया, डाउनलोड करना पड़ेगा क्या इसको। empty synths Empty है। clip synths ये 1 देखिए। clip synths 1 column ये देखिए 604 अपने आप आवाज आ रही है ना। clip synths 1 column 304 मैं किसी पे भी क्लिक करूँगा सारे बजेंगे, देखना। clip synths 1 column 604 ये देखिए clip bass synths column बेस 1103 सिंथ है, बहुत शानदार साउंड आएगी। और ये देखिए clip Jasper column Jasper है। 101 clip Jasper column 301 clip Jasper column 201 empty bass synths column 703 empty bass synths beats track 4 mixer track header drum machine clip Jasper column 10 row 1 शानदार साउंड। तो आप इसे रिकॉर्ड भी कर सकते हैं, जैसे अगर आपको रिकॉर्ड करना हो तो फिर आप इसे रिकॉर्ड कर सकते हैं। इस पे क्लिक कर देता हूँ, जैसे कौन सा बज रहा है इसको बंद कर देते हैं। synths 1 column इसको 6 बंद row कर दिया 4 हमने, और कौन सा चल रहा है, ये clip चल रहा है। bass synths clip bass synths clip B clip bass clip synths 1 empty bass synths empty bass synths जैसे आपको रिकॉर्ड करने तो मैं रिकॉर्ड करके दिखा देता हूँ। record रिकॉर्ड पर क्लिक किया मैंने, अब देखिए अब रिकॉर्ड हो रहा है ये। तो अब ये रिकॉर्ड हो रहा है, चलिए हम इतना ही रिकॉर्ड करेंगे इसको। record button selected stop rewind स्टॉप किया, प्ले करें। play but play ये देखिए, ये जो अभी हमने रिकॉर्ड किया है वो है। stop button rewind स्टॉप करते हैं, तो इस तरह से आप ये इसमें ब्राउज़र को यूज़ कर सकते हैं। इसके ब्राउज़र के अंदर आप अपना ट्रैक व्रैक भी तैयार कर सकते हैं। जैसे आपको कोई ट्रैक तैयार करना हो तो यहाँ से देखिए live loops Live loops instrument browser but navigate browse live track controls ट्रैक कंट्रोल, यहाँ से आप ट्रैक को navigate कंट्रोल कर सकते हो। 83% देखिए a track volume ट्रैक का वॉल्यूम 83% 83% रहेगा। track pan ट्रैक पैन dash 0.5 डैश 0 पॉइंट। अब लेफ्ट Adjustable. राइट कर सकते हैं, 5 11 7 20 29 जैसे 29 किया तो अब देखते हैं, play but play ये देखिए पैन होगा। 29 25 8 1 dash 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 अब देखिए 64 लेफ्ट स्पीकर में चली गई आवाज़, राइट करते हैं, dash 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 5 11 7 20 20 30 44 5 5 66 66 66 63
अब देखिए इस स्पीकर में आवाज़ चली गई वो 54, 4, 30, 24, 7, dash, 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 12, dash, 1, 7, dash, 0.5. Selected. रोकते हैं Stop. Button. स्टॉप Rewind. किया अब हम यहाँ पर और देखते हैं 83% trackpad. Dash 0.5. Dash 6. Dash 12. Dash 8. Dash 20. Dash 30. Dash 4. 10. 16. 9. 2. Dash 4. Mute. Dash 4. Adjust. Dash 10. Dash 16. अपने हिसाब से आप सेट कर सकते हो जितना Dash, भी dash करना चाहो 4, 10, 6, 20, 20, 34, 4, 5, 5, 6, 6, जितना जैसा भी 63, पेन करना चाहो वैसा 5, कर 4, सकते 4, हो 3, 20, 24, 7, dash, dash 6, dash 0.5, ठीक है ना तो ऐसा कर सकते हो ये dash 0 point, trackpad, ट्रैक dash 0, mute, म्यूट solo, सोलो button, आप सोलो या म्यूट भी कर सकते हैं इसमें plug in the deck, प्लगइन्स Button. एंड एको Heading. इक्वलाइजर तो वो भी यहाँ सेट किया जा सकता है compressor, कंप्रेसर आप इसमें कंप्रेसर का भी यूज कर सकते हैं 35%, 35 adjustable, एडजस्टेबल 35% है treble, ट्रेपल 240, 240 adjust bass, बेस 240, 240 master effects, मास्टर इफेक्ट echo, एको 0%, 0% reverb, रेवर 13%, ruler, 1, तो ये सब C1, चीज़ें यहाँ पर आपको जो है मिल जाती है चीज़ें तो आशा आपको पसंद आया होगा ये वीडियो अपनी प्रतिक्रियाएं दीजिएगा हम अगले वीडियो में आपसे फिर मिलेंगे आज हमने सीखा ब्राउज़र को किस तरह से इस्तेमाल करते हैं और ट्रैक के कौन कौन से कंट्रोल होते हैं इसके विषय में और भी कुछ पूछना चाहें तो ज़रूर स्वागत है आपका screen in, ओहो ये कैसे बजा अच्छा उंगली रखी गई ओह सॉरी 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 play, but stop, चलिए stop, control center, selected, selected,